नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुरेश चौहान। एक बार आपका फिर से स्वागत है हमारे चैनल टॉट टेक में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में थोड़ा टॉपिक से हटके मैंने आज थोड़ा वीडियो बनाया है। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप आपके एम्पलीफायर को कैसे रिपेयर कर सकते हैं। अगर आपका ये कोई पुराने ऐसे इस प्रकार को के एम्पलीफायर हो जिसके जो वॉल्यूम के कीज़ में खरखर की आवाज़ आती हो या फिर वॉल्यूम पूरी नहीं आती हो, बेस कभी फटता हो कभी क्या करता हो, तो उसको हम कैसे रिपेयर करेंगे, ट्रेबल को कैसे रिपेयर करेंगे। बेसिक थिंग दोस्तों इसमें क्या होता है, वॉल्यूम में अगर आवाज़ आ रही है आपके, फिर भी आपके कोई ना कोई प्रॉब्लम जैसे खिचखिचाहट की आवाज़ आती है या फिर सर की आवाज़ आती है, तो उसको कैसे रिपेयर करते हैं। तो दोस्तों उसके लिए क्या होता है, ये वॉल्यूम नॉब्स होते हैं और ट्रिबल नॉब्स होते हैं। वो इस प्रकार होते हैं दोस्तों, ये आप देख सकते हो। इसमें ये जो नॉब्स है ना, ये है, इसमें आपको ये ही चेंज करने पड़ते हैं दोस्तों, जिससे कि आपका ये जो नॉब्स वगैरह की प्रॉब्लम सही होती है और फिर आपके परफेक्ट वॉल्यूम्स आती है इसके अंदर, एम्पलीफायर के अंदर। बेसिक थिंग तो यही होती है दोस्तों। बेसिकली आप ये चेंज करके देखोगे तो आपका ये ठीक हो जाएगा। ये 20 रुपये का एक आता है, तो दोस्तों ये 80 रुपये का आपका पड़ जाएगा। आप इसको आराम से रिपेयर कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको एक शोल्डर की ज़रूरत पड़ेगी। ये इस प्रकार का शोल्डर होता है, मार्केट में 50 रुपये में अवेलेबल है। और ये शोल्डिंग के लिए तार चाहिए। एक आपको तार छीलने के लिए कटर या फिर मुंह से भी छील सकते हैं आप। एक आपको स्क्रू ड्राइवर और एक ये आपको चाहिए होगा पाना खींचने के लिए आपको। ठीक है दोस्तों। तो सबसे पहले दोस्तों आपको करना क्या है, जो आपके पुराने ये हैं इनको आपको खोलना पड़ेगा। ये ऐसे वॉल्यूम का नॉब है, इसको भी आप खोल लीजिएगा दोस्तों। अगर आपके टाइट है तो इस प्रकार से इसको पहले खोल लीजिएगा, थोड़ा थोड़ा तीनों का चारों जो है आपके ट्रिबल के है, वॉल्यूम के है, इन सबको थोड़ा ढीला कर लो। ये आप तीनों चीज़ का बदलना दोस्तों, चारों चीज़ का बदलना आप। एक तो ट्रिबल का, बेस का और साथ ही साथ वॉल्यूम का, और बैलेंस भी बदल लेना दोस्तों अगर आप 2 स्पीकर का यूज़ करते हैं तो। मैं यहाँ पे सारे बदलूँगा दोस्तों। आपको मैं इसमें पूरे ट्यूटोरियल दूंगा कि आपको कैसे बदलना है। इतना हार्ड नहीं है दोस्तों, आराम से आप बदल सकते हो। अगर आपको ऐसा लगता है तो आप ये वीडियो थोड़ी स्किप कर सकते हो आगे 1 मिनट तक, या फिर आप पूरा देखना चाहते हो तो पूरा भी देख सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये इस प्रकार से सारे नट आपको खोलने पड़ेंगे, जो कि मैं इस वीडियो में आपको बता रहा हूँ। अब आप देख सकते हो दोस्तों, ये हमने ये यहाँ पे निकाल दिए हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे 4 वायर अटैच्ड है। आपको इसी प्रकार से, जिस प्रकार से यहाँ पे अटैच थे, उसी प्रकार से आपको इनको वापस यहाँ पे अटैच करना है। अगर ये देखो दोस्तों, ये मेरे ये सारे यहाँ पे आ चुके हैं। अब देखो ये दोस्तों, ये सारे हैं, इनको आपको इसी प्रकार से अटैच करना है जैसे कि ये पहले से थे। तो मैं आपको इसमें अटैच करके बताऊंगा दोस्तों। सिंपल प्रोसेस हम यहाँ पे फॉलो करेंगे। सबसे पहले जो दोस्तों ये यहाँ पे ये आपके जो नॉब्स हैं, ये सिंगल नॉब्स हैं। आपको इनके अंदर करना क्या है, ये जो आप देख सकते हो ये नॉब्स है यहाँ पे, इसको यहाँ पे आपको पहले शोल्डिंग लगानी पड़ेगी दोस्तों। ये तार के मदद से यहाँ पे आपको शोल्डिंग लगानी पड़ेगी, फिर यहाँ पे तार आप अटैच कर दोगे जिस प्रकार से पहले से तार थे। अगर ऐसा नहीं होगा तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका एक डिटेल वीडियो और आपको दे दूंगा लिंक, जहाँ से आप ये देख सकते हो कि कौन सा ग्राउंड है कौन सा क्या है। आप वहाँ पे जाके इसको आराम से लगा सकते हो। अदरवाइज़ अगर आपके पहले से तार जुड़े हों तो सेम टू सेम वही प्रोसीजर फॉलो करके आप यहाँ पे ये तार यहाँ पे अटैच कर देंगे। मैं आपको यहाँ पे अटैच करके बताऊँगा। पहले मैं यहाँ पे शोल्डिंग लगा देता हूँ, आप इसके लिए वीडियो स्किप मत कीजिएगा। मैं डायरेक्ट ये वीडियो स्किप करके आगे आपको बता देता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों इसमें मैं आपको थोड़ा सा शोल्डिंग करके भी बता देता हूँ। बहुत सिंपल सा प्रोसेस है शोल्डिंग के लिए दोस्तों। आपको देखो ये शोल्डर है, आपको सिंपल सा ये तार छील के जहाँ पे आपको शोल्डिंग करनी है वहाँ पे आप ये तार को यहाँ पे ले जाओगे और सिंपल सा यहाँ पे टच करना है। फिर आप
शोल्डर वायर की मदद से सिंपल से आप इनको कर सकते हो। इसी प्रकार से आपको सारे वायर जॉइंट करने हैं दोस्तों। ये देखो मैंने इसमें यहाँ पे आप देख सकते हो बिल्कुल पास में, मैं आपको थोड़ा करके दिखाता हूँ जूम। ये मैंने यहाँ पे सारे वायर नए में जोड़ दिए हैं। इसी प्रकार से आपको ये सारे वायर जोड़ने हैं। ये पुराना वाला जो मैंने निकाला था दोस्तों, इसमें आप ऐसा कर सकते हो कि आपको ध्यान नहीं रहे तो वायर से पहले थोड़ा कट करके रख दो आप। ये जो वायर से पहले से थोड़ा सा कट करके दो, जिससे कि आपको वायर की पोजीशन मालूम पड़ जाए और इसी प्रकार से आप सारे वायरिंग कर सको। अब मैं धीरे धीरे करके दोस्तों ये तीनों मैं आपको करके दिखाऊंगा, फिर साउंड सुनाऊंगा कि साउंड रिपेयर हुआ है कि नहीं हुआ है दोस्तों। तो चलिए आगे वीडियो को कंटिन्यू करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अब मैंने थोड़ा वीडियो स्किप करके मैंने ये सारे शोल्ड कर दिए हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे नई शोल्डिंग हो रखी है। सारे इंडिविजुअल सबको मैंने शोल्ड कर दिया अलग अलग से। इसी प्रकार से दोस्तों आपको ये शोल्ड करना है और आपके जो वॉइस में जो फ्लक्चुएट हो रहा था, जहाँ आपका बेस कभी खरखर हो रहा था, वो बिल्कुल आपका परफेक्टली रिपेयर हो जाएगा इसके द्वारा। तो दोस्तों यही प्रोसेस आपको फॉलो करना है जिस प्रकार से मैंने ये किया है। ये सिंपल सा प्रोसेस है, आपको ये फॉलो करना है। अगर आपको सर्किट में कहीं दिक्कत आती है तो प्लीज़ मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपका सर्किट भी रिपेयर कर दूंगा। साथ ही साथ अगर दोस्तों आपको कहीं वायरिंग में प्रॉब्लम आती है कि वायरिंग आपका कहीं मिस्टेक हो गया हो, आपको नहीं मालूम पड़ा हो, ये देखो मैंने जो मेरे ये ओल्ड थे इस प्रकार से इनको आप निकालोगे, जैसे कि वायरिंग आपकी अटैच रहेगी तो आपको ध्यान पड़ जाएगा कि कौन सा वायर हाँ आपको कहाँ पे अटैच करना है। तो आप वायर के साथ इनको काटिएगा जिससे कि आपको रिपेयरिंग करने में आसान रहेगी। तो दोस्तों ये था सिंपल सा प्रोसेस आपके एम्पलीफायर को रिपेयर करने का, जो कि वॉइस बेस साथ में आपका ट्रेबल को रिपेयर करेगा। आप चाहो तो बैलेंस को भी रिपेयर कर सकते हो, अदरवाइज़ इसकी इतनी नीड नहीं है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, इस चैनल को जाते जाते सब्सक्राइब कर दिएगा, जिससे कि आपको ऐसी वीडियो और भी आगे मिलती रहे। अगर आपको कोई भी दिक्कत इसके रिगार्डिंग आती है तो प्लीज़ मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, जिससे कि मैं आपको इसकी पूरी मदद कर सकूँ। जय हिंद दोस्तों, धन्यवाद।